उसने तुम्हें छोड़ दिया जिसके लिए तुमने मुझे छोड़ा था। तू रोएगा। अरे वाह भाई वाह। अबे चमकीले चूजे, तू एक बात बता, तू इतना गंदा सोच लाता कहाँ से है बे? नहीं मतलब कोई बंदी तेरा प्रपोजल एक्सेप्ट ना करे तो तू उसके मुंह पे एसिड फेंक देगा? कितने उच्च विचार है सर आपके, कितने उच्च विचार। भाई लोग, तुम लोग सबके लिए एक बहुत ही अच्छा ऑफर है। तुम सब मिल के अपने गालियों की पोट्री में से सबसे बेस्ट वाला गाली निकाल करके इस चमकीले चूजे के मुंह पे मारो तो बे। 2012 में मैं इंडिया छोड़ दिया था जस्ट बिकॉज ऑफ इंडिया का एजुकेशन सिस्टम मेरे को जमा नहीं। अबे ओ चपर लंडूस, पहले तेरा भाई बोलता है कि उसे इंडिया का एजुकेशन सिस्टम बिल्कुल पसंद नहीं आया, इसलिए वो अपने मरवाने मॉस्को चला गया। मॉस्को? नहीं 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 नहीं, मॉस्को नहीं गया होगा बे, वो पक्का टिकटॉक नगरी गया होगा। अबे ओ बाबू, ये कौन सा नगरी है? अरे ताऊ आप आइए आइए, बैठिए बैठिए बैठिए। आपको पता नहीं टिकटॉक नगरी कौन सा नगरी है? अरे बसाए का तो मेरा पासा सड़ेगा जस ससुरा। अरे ताऊ खिसियाइए मत, आराम से बैठिए, मैं बताता हूँ आपको टिकटॉक नगरी कौन सा नगरी है। ताऊ ये ऐसा नगरी है जहाँ पे सारे टिकटॉकर्स अपनी जेंडर चेंज करवाने जाते हैं। जेंडर चेंज कैसे रहे? अरे ताऊ रुकिए रुकिए, मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए। मिलो जो तुम तो दिल घबराए, ना मिलो तो आँख चुराए, हमें क्या हो गया है? जेंडर चेंज हो गया है, जेंडर चेंज हो गया है, लड़का से लड़की बन गया है। जस तो हमारे के ये का दिखाते आते हैं। अरे ताऊ यही है टिकटॉक नगरी, यही है जेंडर चेंज। जस ससुरा, अब हमको कल सुबह सुबह जाके गंगा जी में नहाना पड़ेगा, समझा? अरे ताऊ गुस्सा क्यों हो रहे हैं? यही है तो क्या कीजिएगा यार आप। पूरा देश अपना बदल रहा है इस टिकटॉक के कारण, पूरा नस्ल बर्बाद कर रखा है इस टिकटॉक ने। और चल बे, एक सेकंड के लिए मान लेते हैं तेरा भाई गया था मॉस्को पढ़ाई करने, कोई बात नहीं, वो गया वहां पे अपना मराया, लेकिन तू तो इंडिया में पढ़ा था ना बे? नहीं नहीं नहीं, तू इंडिया में पढ़ा ही नहीं होगा, क्योंकि इंडिया का एजुकेशन सिस्टम ये तो बिल्कुल नहीं बताता है कि किसी लड़की के मुंह पे एसिड फेंक दो ना। तू पक्का पाकिस्तान गया होगा बेटा पढ़ने के लिए, तू पक्का पाकिस्तानी बीज है। आज मैंने ये साबित कर दिया, तू पाकिस्तानी बीज है। और हाँ बे, अपने पापा से जाकर पूछना कि 20-22 साल पहले वो कभी पाकिस्तान गया था क्या? अरे शर्मा मत शर्मा मत शर्मा मत, दीदी शर्मा गई, दीदी शर्मा गई, शर्मा गई। अभी वीडियोस वगैरह बनाते हो, इसके अलावा कुछ किया है? ये फार्मासिस्ट है मेरा छोटा भाई। क्या बात है मैं यार? MBBS डॉक्टर हूँ, अगर मैं बाहर से पढ़ाई करके आया हूँ। रशिया की डिग्री है मेरे पास डॉक्टर की। ओहो डॉक्टर डॉक्टर, क्या बात है, रशियन डॉक्टर। तो आइए देखते हैं इस चुतिए डॉक्टर को क्या क्या पता है। इंग्लिश में कितने अल्फाबेट्स हैं? ABCD ये गिनना पड़ेगा। 24 अल्फाबेट्स हैं। 24 अल्फाबेट्स हैं। 6 साल मॉस्को, पैसा बर्बाद बहन चोद। ओ आतिश भाई लोड़ू, तू पक्का मॉस्को ही गया था ना पढ़ने, कि तेरा फ्लाइट कहीं पाकिस्तान में तो नहीं उतर गया था? अबे टिकट ही गलत कटवाया होगा इसने, पढ़ने लिखने तो आता है नहीं इसे, ABCD तक आता नहीं है इसे, ये पक्का टिकट गलत कटवाया है। मॉस्को के जगह पाकिस्तान का टिकट ले लिया होगा, करा ली बेइज्जती, मिल गई खुशी। अबे किस गवार को रोस्ट कर रहा हूँ बे मैं, पूरा मेहनत बर्बाद बहन चोद। तो हम लोग का एक मैसेज था जो हम लोग को दुनिया को दिखाने का था। फॉर एग्जाम्पल हम लोग इन्फ्लुएंसर्स है। रुको जरा, सबर करो, बोला धक्का बुक्की नहीं करने का, आराम से लेने का। हाँ बोल, मेरी जान किधर गई? उसने तुम्हें छोड़ दिया जिसके लिए तुमने मुझे छोड़ा था। तू रोएगा। हाँ तो भाइयों, यही इन्फ्लुएंस करेंगे ये लोग कि अगर कोई बंदे तुम्हारा प्रपोजल एक्सेप्ट ना करे तो कर दो एसिड अटैक, अपना ही बाप का राज है। और बे तेरे से अच्छा इन्फ्लुएंस तो हमें ढिंचक पूजा करती है बे। अरे भाई भाई भाई, आपने इज्जत रख ली भाई, मेरी इज्जत रख ली। हाँ ठीक है मैडम, आप हमें इन्फ्लुएंस करके दिखाइए मैम, इन्फ्लुएंस करके। हाँ भाई अभी दिखाती हूँ। सेल्फी मैंने ले ली आज, सेल्फी मैंने ले ली आज, सर पे मेरे रहता था, सेल्फी मैंने ले ली आज, आगे का लिरिक्स भूल गई। अरे मैडम जी, मैंने आपको इन्फ्लुएंस करने बोला, कान में से खून गिरवाने के लिए नहीं।
अच्छा अच्छा, 1 मिनट करती हूँ, रुकिए रुकिए। हाँ तो भाई और बहनों, मेरा नाम है ढिंचक पूजा। आप सब सोचो, मैं इतना बेसुरा गा करके जब ट्रेंडिंग नंबर 1 पे आ सकती हूँ, तो आप कौन से देश की मूली हो? हाँ तो मैम थैंक यू, आज के लिए इतना काफ़ी है, आप जा सकती हैं। अरे मेरा इन्फ्लुएंसिंग फी दे देना रे। हाँ मैम आ रहे हैं, चलिए जाइए ना आप यार, जाइए ना। अरे यार ऑडियंस के सामने आप बेइज्जती करवा देते हैं, चाहिए आ रहे हैं। हाँ तो जाहिलो, बूझे कुछ किसे कहते हैं इन्फ्लुएंस करना? बताओ कितना घटिया गाती हैं मैम जी, लेकिन तुम लोग से अच्छा इन्फ्लुएंस करके गई कि नहीं बताओ। और जो तुम लोग करते हो ना, उसको हम लोग बिहार में पता है क्या बोलते हैं? चुतियापा। बूझे कुछ? और अगर नहीं ना बूझें कैसे इन्फ्लुएंस करना है, तो आओ यूट्यूब पे ट्यूटोरियल ले लो, वो फ्री में है। हाँ तो भाइयों और उनकी सुंदर सुंदर क्रॉस, तो कैसे हैं आप लोग? तो जाते जाते मेरा बचवा का चैनलवा को सब्सक्राइब करके जाओ रे, और लाइक भी जरूर कर देना, काहे कि बहुत मेहनत करता है, हम देखते हैं ना। और नहीं करोगे सब्सक्राइब और लाइक ना, तो मार के गड़िए फाड़ देंगे। जल्दी करो सब्सक्राइब।